अस्सलाम वालेकुम। किचन साइड में आपका वेलकम है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको पॉपकॉर्न की रेसिपी सिखाने जा रही हूँ जो बहुत मज़े के बनते हैं घर में। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है ये, तो आपको जल्दी से इसके इंग्रेडिएंट बता देते हैं। 1 टीस्पून हमें नमक चाहिए। हाफ कप हमें कॉर्न चाहिए। कॉर्न हमने हार्ड वाली लेनी है, इस तरह की। सॉफ्ट वाली कॉर्न नहीं चाहिए, नहीं तो पॉपकॉर्न सही नहीं बनेंगे। और 4 टेबलस्पून हमें ऑयल चाहिए। तो चले हम पॉपकॉर्न तैयार करते हैं। पहले हम ऑयल लेंगे। पैन में 4 टेबलस्पून हमने ऑयल लिया था, वो डाल देंगे। 1 टीस्पून नमक, और इसको अच्छे से गर्म होने देंगे। फ्लेम हाई रखनी है। जब हम कॉर्न डालेंगे तो फिर फ्लेम को कम कर लेंगे। ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है, इसमें अभी हम कॉर्न डाल देंगे। कॉर्न ऑयल में डूबे हुए होने चाहिए। ये पॉपकॉर्न बनना शुरू हो गए हैं। हम इनको कवर कर देते हैं। जी, तो पॉपकॉर्न रेडी हो चुके हैं। जब इसमें से आवाज़ आना बंद हो जाए तो समझ जाइए कि पॉपकॉर्न रेडी हो चुके हैं। ये देखिए कितने मज़े के पॉपकॉर्न रेडी हैं। ये देखिए मज़ेदार पॉपकॉर्न तैयार है। ये देखें कितने मज़े के बने हैं, बिल्कुल बाज़ार जैसे। बहुत मज़े के लग रहे हैं। इसको घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसको शेयर और लाइक कीजिएगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं किचन साइड से नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।